इतनी ज्यादा खांसी कर रहा है? और सुबह से खांसी भी कर रहा था, उल्टियाँ भी साथ। कितनी उल्टियाँ की हैं? या उल्टी करता है या उल्टी करने वाला मूड बनाता है सिर्फ? नहीं करता था वो, खांसी करके ना उसके साथ थोड़ा सा निकाल देता है। ठीक, इसको अंदर लें। करेंगे ना, इसको उठा के ऊपर रखें। उसके पिछली बार कब हुई थी इसको? वो तो टाइम हो गया, महीना 2 महीने? ज़्यादा। ठीक है। और भी डॉग है घर में या सिर्फ ये अकेला ही है? ये अकेले ही है। खाना पीना सही खा रहा है? नहीं 2-3 दिन हो गए खाना सही। खाना नहीं खा रहा? अरे है ना, इसको बोलते हैं कैनल कफ। अच्छा कैनल कफ होती है आम जुबान में, अगर पंजाबी बोला है तो कुत्ता खांसी बोलते हैं जिसको। अच्छा। ऐसे होती है, जानवर खांसी करता है बहुत सख्त वाली ड्राई खांसी, जैसे सिगरेट पीने वाला आदमी करता है ना, हाँ उसी तरह। उस तरह की खांसी करता है। और बाद में खांसी के साथ साथ थोड़ी सी उल्टी आती है, उसमें थूक निकलता है, थोड़ा सा कुछ खाना खाना खाया हो तो उसी उल्टी के अंदर निकला। ऐसा नहीं कि फुल उल्टी नहीं करता, थोड़ी सी करता है। हाँ तो ठीक है, तो इसमें क्या होता है कि ये सेल्फ लिमिटिंग बीमारी होती है। जैसे पिछली बार आपने देखा होगा कि पहले इंजेक्शन लगाने से ये सही हो जाती है, बट इसको हफ्ता 10 दिन लग जाते हैं खत्म होते होते। ठीक है, तो ये कैनल कफ उसी तरह की बीमारी है, ये आती है और खुद ही कुछ टाइम बाद ठीक हो जाती है। बट हमने जो इसका ट्रीटमेंट करना होता है वो ये होता है कि साथ इसको कोई और बीमारी ना लग जाए। ठीक है, जैसे अभी बुखार भी हुआ है और इसके अलावा अगर खाना छोड़ गया तो और परेशानी की तरफ चला जाएगा। हमने जो इंजेक्शन लगाने होते हैं उससे ये होता है कि इसके एंटीबायोटिक जो है इसको इन्फेक्शन फर्दर और ना हो जाए, कोई और, ये तो है ही, कोई और बीमारी ना लग जाए। शरीफ ही है ना? हाँ शुरू। वो शरीफ है, सुई जरा मोटी है इस बार। कतरे आपने जो है ना हाइपोवेट के इसको पिलाने हैं आपने मेलोवेट के। ठीक है, ये 10 कतरे आपने इसको सुबह, 10 कतरे शाम इसके पानी में डाल के या किसी खुराक जो खाता है ना उसमें डाल के आपने इसको पिलाने। ओके डॉक्टर ने थोड़ी is ready. 12 minutes. Have you seen him passing urine? In the litter. Just got it. Can you hold his tape? अच्छा, ये आज रियो का हम लोगों ने कैस्टर निकाला था देखने के लिए यूरिन पास करता है कि नहीं। एक दिन उसने किया है, बट आज सुबह से फिर उसको यूरिन पास करने के अंदर जो है डिफिकल्टी हो रही है, तो जिसकी वजह से हम अभी दोबारा कैस्टर इसको प्लेस करेंगे। कुछ दिन इसकी फर्दर फ्लशिंग होगी, उसके बाद जब ये यूरिन प्रॉपरली पास करना स्टार्ट कर देगा देन हम इसको डिस्चार्ज करेंगे। आज हम डिस्चार्ज करने वाले थे, बट अभी इसने यूरिन प्रॉपरली पास नहीं किया, तो अभी हम इसको डिस्चार्ज नहीं कर रहे। अच्छा जी, अभी आप ये देख सकते हैं कि जैसे अभी हमने यूरिन इसका क्लियर किया, तो इसके अंदर ना कोई ब्लड है, ना कोई स्टोन्स हैं, ना कोई क्लोट है, बिल्कुल क्लियर इसका जो है यूरिन है। बट फिर भी जो है ये यूरिन करता नहीं है। बट अभी ये है कि हम कुछ दिन इसकी फ्लशिंग करेंगे। अभी हम इसकी स्लाइड वगैरह बना के इसका टेस्ट भी करके देखते हैं कि यूरिन के अंदर क्या चीज़ें हैं जो माइक्रोस्कोपिकली हो सकता है कोई चीज़ें ऐसी हों जो हमें आम आँख से नज़र नहीं आ रही। हमने इसके एक्सरेज भी परफॉर्म किए, वो भी क्लियर थे और हर यूरिन भी इसका क्लियर है, एवरीथिंग इज़ नॉर्मल। ये आज वापस जाने के लिए रेडी था, बट फिर भी इसने यूरिन पास नहीं किया, तो दोबारा इसको कैथेटर लगा। अभी हम इसके जो टेस्ट हैं कुछ वो परफॉर्म करेंगे, देखेंगे कि क्या ऐसी चीज़ है जो इसको यूरिन पास नहीं करने दे रही। जब ये फिर क्लियर हो जाएगा देन फिर इसको दोबारा हम इसका कैथेटर रिमूव करके जब यूरिन पास करने लग जाएगा फिर ओनर को देंगे।
कि जैसे कि हमने देखा कि आम आंख से ना तो इसके अंदर कोई क्रिस्टल स्टे ना कोई ऐसी चीज़ नज़र आ रही थी हमें जो कि इसकी यूरिन ब्लॉकेज का बायस बन रही, बट अब हमने इसके यूरिन का माइक्रोस्कोपिक टेस्ट परफॉर्म किया। उसके अंदर आप ये देख सकते हैं इसके अंदर माइक्रोस्कोपिक क्रिस्टल्स हैं बहुत ज़्यादा। मतलब आप ये देखें कि ये सारी स्लाइड का ये वाला एरिया बहुत ज़्यादा भरा हुआ है क्रिस्टल से। तो अब जो ये है हम माइक्रोस्कोपिकली इसको डिस्चार्ज नहीं कर सकते, क्योंकि आम आँख से तो ये नॉर्मल लग रहा है, हर चीज़ यूरिन का कलर क्लियर है, ब्लड नहीं है, कोई चीज़ नहीं है। बट माइक्रोस्कोप के अंदर अगर हमने जब इसको देखा है तो इसके अंदर बहुत सारे क्रिस्टल्स हैं जो कि आम आँख से नज़र नहीं आ रहे। तो अभी हम कुछ दिन इसकी कंटिन्यू करेंगे फ्लशिंग, और फिर उसके बाद दोबारा हम इसका टेस्ट परफॉर्म करेंगे, देखेंगे कि क्रिस्टल्स तो नहीं है। जब क्रिस्टल्स इसके क्लियर हो जाएंगे देन हम इसका कैथेटर रिमूव करके तो इसको घर में मेडिकेटेड फूड के साथ डिस्चार्ज कर देंगे। जी आज हम लोग एक एक्सपेरिमेंट करने लगे हैं। कुछ रिफ्लेक्स जो इस बार हमारे पास ऑर्डर आया उसके अंदर जो अडल्ट रिफ्लेक्स था उसके छोटे पैकेट नहीं आए 2 kg वाले। तो जो क्लाइंट हैं हमारे लगे हुए हैं जो फूड लेते हैं, अब उनकी डिमांड ये है कि हमें 2 kg ही चाहिए, हमारे पास एक ऐट है, हम ज़्यादा बड़ा पैकेट क्या करेंगे, ख़राब हो जाएगा। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, अभी जो ये पीछे आप देख रहे हैं रिफ्लेक्स का बड़ा पैकेट पड़ा हुआ है, इसको हम ओपन करके तो इसके अंदर से 2 kg निकाल के हम दे देंगे। तो अल्लाह करे बस ये बिक जाए, ख़राब ना हो जाए। अगर एक क्लाइंट ले रहा है, हम एक क्लाइंट के लिए जो है 15 किलो का पैकेट खोल रहे हैं, अगर तो बिक गया तो अच्छी बात है, नहीं बिकेगा तो ये ख़राब की तरफ भी जा सकता है। क्या करें, खोलें इसको। बस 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 काफ़ी है, इतना से बस खोल के तो उसमें से निकाल लें, बस फुल ना काटें, बस काफ़ी है। इसमें से निकालें 2 kg, पूरा 2 किलो होना चाहिए भाई, ज़्यादा हो जाए कम ना हो। चल 20 रुपये तो तुमने ऐसे भी केयर की है। नहीं वो पहली पहली बार है। और डालोगे तो ये फूड भी सोने के बराबर है। तोला तोला करके जाएगा ना। ये पूरा 2 किलो हो गया, बस ठीक है। ये चेक करें ज़रा वेट स्केल इसका, उसके साथ 2 किलो तो ये हुआ, दूसरा रख के देखें 2 किलो वाला 2 किलो ही है वो भी। हाँ ये भी ठीक ही है, ओके सही है। ये वैसे ज़्यादा लग रहा है। हाँ जी वो शॉपर उस तरह का ना, उसमें पैकिंग होगी। अच्छा ये डिलीवर उनको ना मैं उनको डिलीवर करवा, बेसिकली सील इस तरह करना है कि इसके अंदर हवा ना जाए, एयर टाइट हो, क्योंकि ये वाला जो छोटा पैकेट होता है ना उसमें सील होती है, इसमें सील नहीं है। तो इसको यहाँ कोई चुटकी वगैरह या ऐसी कोई चीज़ लगा के ना यहाँ इसको। हाँ जी बस ठीक हो गया। अब देखो ठीक है, ओके, इसको रखना, कोई भी आए तो उनको बता